नमस्कार दोस्तों, BR हेल्थ सोल्यूशन में आपका स्वागत है। आज मैं आपको सूखी खांसी से छुटकारा पाने के लिए एक घरेलू नुस्खा बताती हूँ। जब खांसी ज्यादा हो और खराश महसूस हो तब पिसी हुई काली मिर्च लें और उसे 1 चम्मच शहद में मिला लें और उसे धीरे धीरे खाएं। ऐसा आप 3 से 4 दिन तक कर सकते हैं। इससे खांसी तो दूर होगी ही, साथ ही गले की खराश भी मिट जाएगी और जो बलगम जमी हुई है वो भी धीरे धीरे साफ हो जाएगी। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद दोस्तों।